क्या आपको पता है, अगर आपके घर में वॉशिंग मशीन नहीं है तो ये गैजेट आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। इस गैजेट की मदद से आप लोग अपने घर में किसी भी बाल्टी को वॉशिंग मशीन में कन्वर्ट कर सकते हो। इस गैजेट को आपको बस अपने बाल्टी में रखना है और लाइट से कनेक्ट करना है। फिर इसके अंदर के जो ब्लेड्स है वो इतनी स्पीड में घूमेंगे कि आपके जो बाल्टी है वो भी वॉशिंग मशीन में कन्वर्ट हो जाएगी, जिससे कि आपका काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप लोग इसे बर्तन धोने के लिए सिंक में भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा हो तो इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।